दोस्तों, क्या आप भी सर्दी, जुकाम, नजला, खांसी, सांस, दमा, अस्थमा, सांस संबंधी समस्याओं से परेशान हैं? बार बार आपको खांसी आती है, सर्दी होती है, जुकाम होता है, तो दोस्तों अपनाइए डाबर कंपनी का जो मेरे हाथ में देख रहे हैं, इस तरीका की पैकिंग होती है, देख लीजिए डॉक्टर। ये दोस्तों डाबर कंपनी का बादशाह साहब। दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में इसके बेनिफिट के बारे में, इसके फायदे के बारे में, और इसमें इंग्रेडिएंट क्या है उसके बारे में, और इसकी खुराक क्या है, प्राइस क्या है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देता हूं। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें और वीडियो पूरा देखें। तो दोस्तों ये स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के लिए बहुत ज्यादा ही प्रभावशाली आयुर्वेदिक सिरप है। ये बलगम को निकालने में बहुत ज्यादा ये मदद करता है। जो छाती में, सीने में बलगम जमा होता है उसको बाहर निकालने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। खांसी, ब्रोंकाइटिस जैसी समस्या, सांस फूलने जैसी समस्या में बहुत ज्यादा ये लाभकारी है। सीने में ये दर्द होता है उसमें राहत पहुंचाने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। दोस्तों ये सिरप में कई आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का मिश्रण होता है, जैसे कि नंबर 1 है इसमें बासा। दोस्तों ये जो बासा है ये श्वास तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करता है, जैसे कि पुरानी खांसी, ब्रोंकाइटिस के लिए सबसे महत्वपूर्ण जड़ी बूटियां इसमें पड़ी हुई है। दोस्तों नंबर 2 औषधि है इसमें सुंठी। ये गले की खराश और श्वास संबंधी समस्याओं को ठीक करने में ये बहुत ज्यादा मदद करती है। और तीसरी जो औषधि पड़ी हुई है दोस्तों इसमें है नागकेसर। नागकेसर दोस्तों जैसे कि श्वास संबंधी परेशानी को ठीक करने में ये मदद करता है, और जिससे कि श्वास संबंधी नलिकाओं में सूजन आ जाती है उसको कम करने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। और चौथी औषधि जो पड़ी हुई है दोस्तों इसमें धताकी है। धताकी जो पड़ी हुई है ये फॉर्मेंटेशन प्रक्रिया को मदद करती है। दोस्तों इसमें गुड़ भी पड़ा हुआ है, जैसे कि आसब, आरएस के आधार के रूप में ये कार्य करता है। दोस्तों इस सिरप का हम सेवन करते हैं तो जैसे कि कफ को ये पतला कर बाहर निकालने में ये मदद करता है, और सांस लेने में ये बहुत ज्यादा सुधार करता है। जैसे किसी को सांस, दमा, अस्थमा की समस्या होती है, थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, काम करने में सांस फूल जाती है, उसमें ये बहुत ज्यादा मदद करता है। दोस्तों जानेंगे इसके बेनिफिट के बारे में सिरप की। जैसे कि नंबर 1 इसके फायदे हैं। जैसे खांसी में ये बहुत ज्यादा राहत पहुंचाने में मदद करता है, कफ में राहत पहुंचाने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। दोस्तों ये कफ को एक्सपेरेंट के रूप में ये कार्य करता है, यानी कि छाती पर जमा बलगम को बाहर निकालने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। जैसे कि जो फेफड़ों से अतिरिक्त बलगम को बाहर निकालने में ये बहुत ज्यादा मदद करता है। जैसे कि आपको खांसी और जकड़न वगैरह समस्या होती है, गले में जकड़न हो जाती है, उसमें राहत पहुंचाने में ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। दोस्तों नंबर 2 इसके फायदे ही है, ये दमा, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी समस्या में बहुत ज्यादा लाभकारी है। दोस्तों जैसे कि ये सूजन को कम करने में मदद करता है और श्वास नलिकाओं को आराम देता है। जैसे कि श्वास नलिका में सूजन आ जाती है उसमें आराम मिलता है, जिससे कि सांस लेने में तकलीफ जो आपको होती है वो नहीं होगी इसका सेवन करते हैं तो। जिसकी दोस्तों नंबर 3 इसके फायदे हैं, ये सांस से जुड़ी समस्या में बहुत ज्यादा लाभकारी है। ये फेफड़ों की कार्य क्षमता में सुधार करता है, सांस फूलने की समस्या में बहुत ज्यादा उपयोगी है। बार बार काम करते तो सांस फूल जाती है, उसमें ये बहुत ज्यादा लाभकारी है। दोस्तों जैसे कि पाचन तंत्र को ये बहुत ज्यादा मजबूत करता है, पाचन तंत्र के लिए, डाइजेशन के लिए उसमें बहुत ज्यादा लाभकारी है। कुछ ऐसे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां का इसमें मिश्रण है। दोस्तों नंबर 4 इसके फायदे हैं, रक्त स्राव विकार में बहुत ज्यादा लाभकारी है। जैसे कि ये बलगम वगैरह जो आती है इसमें ब्लड वगैरह आ जाता है, उसको ये ठीक करने में बहुत ज्यादा ये मदद करती है। ये औषधीय जड़ी बूटियां का इसमें मिश्रण होता है, जिससे कि ब्लीडिंग विकारों को नियंत्रण करने में बहुत ज्यादा मदद करती है। बार बार जो म्यूकोस वगैरह आता है, जैसे बलगम वगैरह बाहर को आती है, खांसी वगैरह आती है, उसमें ब्लड वगैरह आ जाता है, उसको भी ठीक करने में ये बहुत ज्यादा लाभकारी है। दोस्तों जैसे कि आपको सर्दी, जुकाम, नजला, खांसी बार बार आपको बनी रहती है, या श्वास संबंधी समस्या वगैरह आपको बनी रहती है, फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने में ये बहुत ज्यादा मदद करती है। इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अब जानेंगे इसके सेवन विधि के बारे में, इसका कैसे इस्तेमाल करना है। जैसे कि दोस्तों आपको 15 से 30 ml बराबर पानी की मात्रा मिला के गुनगुना पानी के साथ लें। दिन में 2 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद में इसका सेवन कर सकते हैं, अथवा अपने डॉक्टर के चिकित्सक के सलाह के अनुसार इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों सिरप का सेवन कर रहे हैं तो परहेज रखने वाली बात बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे कि आपको ठंडी वाली चीजों से आपको परहेज करना चाहिए, ठंडी वाली चीजें नहीं खाना चाहिए। कफ रोगों के लिए ठंडी चीजें से बहुत ज्यादा नुकसानदायक हो सकती हैं, जैसे कि आपको फास्ट फूड नहीं खाना चाहिए, तेलीय पदार्थ से आपको बचना चाहिए, और जैसे कि आपको ज्यादातर गुनगुना पानी पीनी चाहिए। गुनगुना पानी से आपकी जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बिल्कुल ठीक हो जाती हैं। दोस्तों ये घर पर आप भी आयुर्वेदिक प्रयोग कर सकते हैं, हर्बल टी का भी प्रयोग कर सकते हैं। करना क्या है, आपको छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेना है, 4-5 पत्ते तुलसी के लेने हैं, और 4 का आपको काली मिर्च लेनी है, और 2 आपको लौंग लेनी है। बढ़िया तरीका से कूट लेना है, कूट पीस कर उन्हें 1 गिलास पानी रखना है, गर्म करना है। जब तक इसका आधा रह जाए इसको छान कर आप सुबह शाम इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों आपको सर्दी, जुकाम, नजला, खांसी, बार बार खांसी वगैरह आपको आती है,
श्वास संबंधित तकलीफ आपको होती है तो उसमें भी बहुत ज्यादा राहत पहुंचाने में मदद करता है। आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अब जान लेते हैं सिरप के प्राइस के बारे में, जो मेरे हाथ में देख रहे हैं। दोस्तों ये 450 ml होती है इसमें, और इसकी 145 रुपए इसकी MRP है। आपको खरीदना कहाँ से, लेना कहाँ से? तो पहली बात तो दोस्तों आपको सभी मेडिकल स्टोर मिल जाएगी, वहां से आप खरीद सकते हैं। आयुर्वेदिक स्टोर मिल जाएगी, वहां से आप खरीद सकते हैं। दोस्तों ऑनलाइन का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से भी जाके आप परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी डाबर कंपनी की बादशाह सब की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगे कमेंट करके जरूर बताएं। हाँ दोस्तों, आयुर्वेद है तो मुमकिन है। चैनल पर नए हैं तो वीडियो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना न भूलें, जिससे कि वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हाँ दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और स्वस्थ रहिए, देखते रहिए दक्ष आयुर्वेदा चैनल। तब तक के लिए आप सभी को नमस्ते, राधे राधे। नेक्स्ट आपसे फिर से मुलाकात होगी।